अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में एक 32 इंच की एलईडी को देखेंगे जिसकी पिक्चर आके चली जाती है। ये अमूमन बैक लाइट का मसला होता है या बैक लाइट कंट्रोलर बोर्ड का भी मसला होता है। तो चलें एलईडी को खोलते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। जी, एलईडी बैक खोलने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आता है। उसके बाद हम एलईडी पैनल के बेज़ल के तमाम पेज को खोल लेंगे। पेज खोलने के बाद एलवीडीएस केबल को एहतियात के साथ रिमूव करना है। एलवीडीएस केबल को निकालने के बाद टी-कॉन बोर्ड को खोलना है। स्क्रीन पे इस वक्त आपको टी-कॉन बोर्ड नज़र आ रहा है। इनके पेज को एहतियात के साथ खोलना है। टी-कॉन बोर्ड के साथ रिबन केबल लगी होती है जो कि पैनल के साथ कनेक्टेड होती है। अगर वो रिबन केबल डैमेज हो जाती है तो हमारा पैनल ख़राब हो जाता है। जी दोस्तों, उसके बाद तमाम फिटिंग को खोल लेना है। फिटिंग खोलने के बाद टी-कॉन बोर्ड को पैनल के ऊपर रख के पैनल को एहतियात के साथ आपने हटाकर सेफ जगह पर रख देना है। पैनल हटाने के बाद आपने मज़ीद फिटिंग को खोल लेना है और बैक साइड पे दी गई शीट्स को भी रिमूव कर लेना है। बैक साइड पे दी गई शीट्स को भी एहतियात के साथ आप रिमूव करें और उनको भी सेफ जगह पे रख दें। जी, बैक साइड की शीट्स को रिमूव करने के बाद हमारे पास 2 एलईडी स्ट्रिप्स लगी हुई हैं। अमूमन 32 इंच की एलईडी में 2 एलईडी स्ट्रिप्स भी होती हैं और 3 भी होती हैं। ये डिपेंड करता है मुख्तलिफ कंपनीज़ की मुख्तलिफ मॉडल्स के ऊपर। हमारी इस टीवी में 2 एलईडी बैक स्ट्रिप्स लगी हुई हैं। अब बयान करा के चेक करवाता हूँ कि इनमें से कौन सी ख़राब है और कौन सी ठीक है। जी, आपने देखा कि दोनों में से एक ऑन हो रही है, एक नहीं ऑन हो रही। तो नीचे वाली स्ट्रिप हमारी ठीक है और ऊपर वाली ख़राब है। अब मैं इसको सोल्डरिंग आयरन की मदद से रिमूव कर लेता हूँ। हमेशा जब भी आप बैक स्ट्रिप चेंज करते हैं तो दोनों ही चेंज किया करें। 2 हो 3 हो, पूरा सेट आप चेंज किया करें। कभी भी अलहदा एक कोना चेंज करें कि आपकी एलईडी बैक लाइट की लाइफ कम हो जाती है और हो सकता है कुछ टाइम के बाद आपकी दूसरी जो लाइट थी वो ख़राब हो जाए और आपको एलईडी टीवी को दोबारा सर्विस सेंटर ले जाना पड़े। तो इससे आपका माली नुकसान भी होगा और टाइम भी ज़ाया होगा। तो हमेशा पूरा सेट ही चेंज करवाएं। जी, अभी नई बैक लाइट हमने इंस्टॉल कर ली है। मैं आपको ऑन करके चेक करवाता हूँ। जी, देखें अल्हम्दुलिल्लाह दोनों बैक लाइट ऑन हो गई हैं और प्रॉपर काम कर रही हैं। अब मैं आपको इसको बंद करके चेक करवाता हूँ। बंद करने के लिए बैक साइड पे दिए गए शीट्स को आप वापस लगा शीट का कवर लगा लें और फ्रेम को लगाते हुए एहतियात से प्रॉपर लॉक्स में बिठा लें। यहाँ पर आप जल्दबाजी का मुजाहरा ना करें ताकि बाद में पैनल में किसी किस्म की ख़राबी ना हो सके। फ्रेम को अच्छी तरह से
फिटिंग में बिठाने के बाद मैं आपको चेक करवाता हूँ बैक लाइट को। जी देखें, बैक लाइट हमारी प्रॉपर ऑन हो गई है और पूरी स्क्रीन इस वक्त रोशन हो रही है। जी अब पैनल को अच्छे तरीके से वापस अपनी जगह पे फिट कर लेना है। पैनल लगाते हुए आपने हमेशा एहतियात से काम लेना है और जल्दबाजी नहीं करनी है। पैनल के ख़ास तौर पे कॉर्नर्स पे जो लॉक्स हैं, जो फिटिंग है, जहाँ पे पैनल ने बैठना है वहाँ पे अच्छे तरीके से उसको बिठा के अच्छे तरीके से रख के उसके बाद आपने बेज़ल को फिट करना है। बेज़ल लगाते हुए आपने बहुत ही एहतियात के साथ इसको लॉक करना है। तो बेज़ल के तमाम लॉक्स को अच्छे तरीके से अपनी जगह पे लगा लेना है। जी पैनल लगाने के बाद टी कोड बोर्ड को फिट कर लेना है। उसके बाद LVDS केबल को वापस एहतियात के साथ अपनी जगह पे लगा लेना है और बेज़ल के तमाम पेज को अपनी जगह लगा लेने हैं। अब मैं आपको टीवी ऑन करा के चेक करवाता हूँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, टीवी हमारा ऑन हो गया है और पिक्चर भी आ गई है। वीडियो के शुरू में आपने देखा होगा कि पिक्चर आके चली जाती थी, जो कि बैक लाइट ख़राब होने की वजह से हो रहा। टीवी की बैक लाइट नई इंस्टॉल हो गई है और इसकी पिक्चर भी आ रही है। अब मैं LED को मुकम्मल बंद कर लेता हूँ। मुकम्मल बंद करने के बाद फिर आपको मैं चेक करवाता हूँ। बंद करते हुए आपने एहतियात करनी है कि कोई केबल या कोई कनेक्शन रह ना जाए, नहीं तो आपको पूरा टीवी दोबारा खोलना पड़ेगा। जी टीवी हमारा बंद हो गया है और अब ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह टीवी हमारा ऑन हो गया है और बेहतरीन पिक्चर आ रही है। दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।